इसका फुट बार का जो रबड़ है आप देख सकते हैं ये लूज हो गया है, अंदर से सुराख इसका लूज हो गया है। और लेकिन हमने पुराने को सही करके दिखाना है आपको। टाइट होके जा रहा है अंदर। लोग ये देखें नया डालने की बजाय आप इसमें प्ले जो है ये देखें बिल्कुल ही प्ले जो है खत्म हो गई है। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, वेलकम टू FM होंडा सेंटर। मेरे दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, जैसे ये बाइक खड़ी हुई है इसका फुट बार का जो रबड़ है आप देख सकते हैं ये लूज हो गया है। चेक कर रहे हैं फुट बार का रबड़ जो है घूम रहा है, लूज हो गया है। इसका क्या हल है, इसको कैसे टाइट करना है? तो हमने सबसे पहले इसका रबड़ उतारना है। आप देखें ये जो फुट बार का रबड़ है ये अंदर से सुराख इसका लूज हो गया है। असल में अगर ये नया फुट बार हम देखें तो क्या होता है कि देखिए ये रबड़ जो है यहाँ लगता है और इसमें फंसता है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कट बना हुआ है। अगर ये लूज हो जाए तो आपका फुट बार रबड़ ऐसे ऐसे करेगा, ठीक है। तो इसको टाइट करने के लिए क्या किया जाए? अक्सर लोग जो है नया रबड़ लगा देंगे और इसको कहेंगे ओके हो गया। ओके तो हो जाएगा, लेकिन हमने पुराने को सही करके दिखाना है आपको। पुराना कैसे सही करना है? तो मेरे दोस्तों ये ट्यूब का पीस मैंने काट लिया है, ठीक है। तो अब ये ट्यूब का पीस ऐसे काट लेना और इसके अंदर आपने डाल देना ये सुराख जो है, ठीक है। ये डाल दिया, ये देखें ठीक हो गया। अब आपने रबड़ जो है टाइट करके लगा देना हथौड़ी के जरिए। ये देखें टाइट होके जा रहा है अंदर। ये देखें इसमें प्ले जो है ये देखें बिल्कुल ही प्ले जो है खत्म हो गई है। तो इस तरह से आप प्ले अपनी खत्म कर सकते हैं। लोग ये देखें नया डालने की बजाय आप इस तरह से रिपेयर करें और इंशाल्लाह आपको ये प्ले भी खत्म हो जाएगी और आपके पैसे भी खर्चा भी बच जाएगा। तो आप इस तरह से ये देखें बिल्कुल ही प्ले खत्म हो चुकी है। तो आप ये काम करके अपनी प्ले खत्म करें। नया सामान क्यों डालें, आप खर्चा बचाएं अपनी बाइक का। तो आप इस तरह से कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज़ मेरे दोस्त।